राजा प्रताप भानु का बल पाकर भूमि सुंदर कामधेनु हो गई। राजा उसके राज्य में प्रजा सब प्रकार के दुखों से रहित और सुखी थी और सभी स्त्री पुरुष सुंदर और धर्मात्मा थे। धर्मरुचि मंत्री का श्री हरि के चरणों में प्रेम था। वह राजा के हित के लिए सदा सबको नीति सिखाया करता था। राजा गुरु देवता संत पितृ और ब्राह्मण इन सब की सदा सेवा करता रहता था। वेदों में राजाओं के जो धर्म बताए गए हैं राजा सदा आदर पूर्वक और सुख मानकर उन सब का पालन करता था। प्रतिदिन अनेक प्रकार के दान देता, उत्तम शास्त्र वेद और पुराण सुनता था। उसने बहुत सी बावलियाँ, कुएं, तालाब, फुलवाड़ियाँ, सुंदर बगीचे, ब्राह्मणों के लिए घर, देवताओं के लिए सुंदर विचित्र मंदिर सब तीर्थ में बनवाए। वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं राजा ने एक एक करके उन सब यज्ञों को प्रेम सहित हजार हजार बार किया। राजा के हृदय में किसी फल की टोह कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म मन वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था सब भगवान वासुदेव को अर्पित करके करता था। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने वन जंगल में गया। वहाँ उसने बहुत से उत्तम हिरण मारे। राजा ने वन में फिरते हुए एक सूअर को देखा। दांतों के कारण वैसा देख पड़ता था मानो चंद्रमा को ग्रस कर मुंह में पकड़कर राहु वन में जा छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समाता नहीं और मानो क्रोधवश वह उसे उगलता नहीं। वह तो सूअर के भयानक दांतों की शोभा कही गई। उधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह घुरघुराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। नील पर्वत के शिखर के समान विशाल उस सूअर को देखकर राजा घोड़े की चाबुक लगाकर तेजी से चला। उसने सूअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। अधिक शब्द करते हुए घोड़ों को अपनी तरफ आता देख सूअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही वान को धनुष पर चढ़ाया। सूअर वान को देखते ही धरती में दुबक गया। राजा तक कर तीर चलाता परंतु सूअर छल करके शरीर को बचाता जाता था। वह पशु कभी प्रकट होता कभी छिपता हुआ भागा जाता था और राजा भी क्रोध के वश उसके पीछे चल दिया था। सूअर बहुत दूर ऐसे घनघोर जंगल में चला गया जहाँ थी घोड़े का निवाह नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था। वन में क्लेश भी बहुत होता था, फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा।